namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms। ये जो बच्चा आप सामने देख रहे हैं माशाल्लाह से ये ब्रीड का नाम बोर है और ये 4 दांत पे है माशाल्लाह। इसकी हाइट होगी अप्रॉक्सीमेटली 30-32 इंच और अल्हम्दुलिल्लाह इसका वेट कम अज़ कम 110 to 115 kg मुंह से खा के है माशा। ये बच्चा माशाल्लाह से 80 to 85% प्योरिटी के अंदर है। ये उन ब्रीडों में से एक ब्रीड है जो वेट के हिसाब से बिकते हैं। तो जो कोई भी भाई जिनको हैवी वेट बकरे पसंद हो वो ये ब्रीड के लिए जा सकते हैं। जितना भी वज़न मशीन पे तुलेंगा आप उतना ही पैसे देंगे। हमारे सिर्फ उन व्यूअर्स के लिए बोलता चलूँ जिनको इसके बारे में नहीं पता है कि जो ये बोर ब्रीड है साउथ अफ्रीकन ब्रीडों में से एक है जो इंडिया में इंपोर्ट की गई सिर्फ और सिर्फ मीट प्रोडक्शन इंक्रीज़ करने के लिए। ये ब्रीड की सबसे बेस्ट टेंडेंसी होती है बॉडी वेट गेन करने के लिए। इसीलिए ये बकरे फर्स्ट क्वालिटी के हिसाब से बिकते हैं जिसके अंदर उनकी प्योरिटी का परसेंटेज देखा जाता है। जैसा 50% के ऊपर बकरा है, 80% पे बकरा है या 100% प्योरिटी पे बकरा है। जितना प्योरिटी के ऊपर बकरा रहेगा उतनी इसकी वैल्यू पर केजी के हिसाब से बढ़ती है। इंडिया के कई बड़े बड़े फार्म्स जैसा निमकर जो सिर्फ और सिर्फ बोर के लिए ही माना जाता है, वहाँ पे आपको 600 रुपये किलो से लेके 2500 रुपीज़ पर केजी के हिसाब से बोर मेल मिल सकता है। ये तो हो गई वो गाड़ी जो बहुत अच्छा एवरेज देती है जैसे कि स्विफ्ट और जो सिर्फ एवरेज के लिए ही ली जाती है। और बकरों के अंदर जो मर्सिडीज़ है वो कोटा ब्रीड है। तो उन भाइयों के लिए जिनको मर्सिडीज़ का शौक़ है और एवरेज से ज़्यादा ओवरऑल क्वालिटी और परफॉर्मेंस के ऊपर डिमांड करते हैं, उनके लिए टॉप ऑफ द लाइन टॉप मोस्ट क्वालिटी 2020 के लिए और 2021 के लिए भी कोटे अवेलेबल है। और इंशाल्लाह जल्द आप हमारे चैनल के ऊपर उन्हें देखेंगे गाजी सीरीज़ 2020 सीज़न में। At last, thank you very much for watching this video and take good care of yourself. Allah Hafiz.